इन सब के मुंह पर टेप मारेंगे। यहाँ है गाइस और खीर पूरी से खीरा पर आ गया मार मारना। मैंने क्या खाया? गाइस इसको हम नहीं देंगे। मैं उगनेश और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं नो टॉकिंग कम्युनिकेशन। मतलब ये है कि हम इन सब के मुंह पर टेप मारेंगे और देंगे 2 लाइन का सेंटेंस और उसको बिना बोले समझाना है। देखते हैं कि सबसे बेस्ट कौन समझा पाता है और कौन सबसे बेस्ट समझ पाता है। ओके तो फाइनली गाइस इसको हम ग्रुप बनाते हैं। अपना अपना ग्रुप बना लो भाई। मेरा ग्रुप है, इसका ग्रुप ही है, ग्रुप है गाइस। इसका सबका ग्रुप बन गया है। अब मेरे पास एक पुर्जा है और पुर्जा पर लिखा हुआ है लाइन जो कि यहाँ है गाइस। और ये सब लाइन इसको हम बोलेंगे और इसको बिना बोले समझाना है। तो इसको हम ऊपर मारते हैं टेप। तो सबसे पहले बुलाते हैं अजीत को और अजीत को देते हैं सबसे पहले हम चांस। इधर आप अजीत। तो अब हो गया है, अजीत के मुंह पर टेप मार दिए हैं और अजीत को देते हैं एक सेंटेंस। उसको समझाना है चंदन को बिना बोले। ओके समझ गया ना? आइए गाइस हम इसको कुछ समझाते हैं। हम आ गए अजीत के पास और इसको देते हैं एक सेंटेंस और बिना बोले इसको समझाना है। ठीक है तुम्हारा सेंटेंस है मैंने क्या खाया। गाइस इसको सेंटेंस है मैंने क्या खाया और उसको जो चंदन है उसको समझाना बिना बोले। ठीक है सारा तुमको बोला नहीं है। चलो भाई वहाँ पे। तो गाइस अब है अजीत हो गया है चंदन। आप इसको समझा के देते हैं भाई। समझा इसको। भाई बोल रहा है सेंटेंस तुम समझो। भाई बोल के समझ। तुम इशारा करो जी। खाना क्या खाना? अब किस तुमने क्या खाया? तुमने क्या खाया? रॉन्ग। गाइस इसको हम समय कर भाई फोन लाओ यार। सही है हल्का गलत है। भाई गाइस एक स्टॉप समय स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि सबसे बेस्ट कम समय पर कौन सबसे बेस्ट कैसे समझा पाता है। मैंने क्या खाया? गाइस इसको हम नहीं देंगे। ये बोल के समझा रहा है गाइस। बोल के समझा रहा है गाइस इसको हम बोले सिर्फ इस तरह से समझाना है। तो खाली बोला है आपको जो बोले शुरू में सेंटेंस दे रहा है। सेंटेंस हम बोले थे लेकिन ये नहीं बोलते कि तुमको बोल के समझाना है। गाइस ये हो गया डिसाइड कि इसका जो चैलेंज था वो कैंसिल होता है। इसका जो परसेंटेज है उसको देंगे हम अंत में। ठीक है अब पारी हम नहीं गाइस इसको हम कहे थे कि इसको तुमको बोला नहीं है सिर्फ साथ में समझाना है लेकिन बोल दिया है। अब बोलने के बाद ये समझ भी गया है तो ऐसा नहीं होता है। गाइस आप बुलाते हैं विशाल को। गाइस विशाल अब इसको हम बुलाते हैं। तो इसको कर दिए हम टेप कर दिए हैं। अब इसको हम सेंटेंस में बोलते हैं गाइस। इसको विशाल बताना तो गाइस विशाल का है कि मैं और तुम पढ़ने स्कूल जाते हैं। ठीक है क्या है जी मैं और तुम पढ़ने स्कूल जाते हैं। ये सेंटेंस है उसको समझाना है विशाल को। ठीक है तो यहाँ पे आ गए हैं और विशाल आओ और इसको समझाना है। ठीक है गाइस चलो समझाओ तुम। मैं तुमको बोलना नहीं है। ठीक है अगर तू जहाँ बोल रहा तुमको निकाल देंगे। मैं तुम गाइस ये ठीक बता रहा है। मैं कोई नहीं बोल रहा है फिर सारा समझा रहा है। पढ़ रहे हैं पढ़ने जा रहे हैं पढ़ने जा रहे हैं। मैं तुम पढ़ने जा रहे हैं स्कूल मैं तुम पढ़ने जा रहे हैं स्कूल। गाइस बहुत बढ़िया ना भाई। तुम पढ़ने स्कूल जा रहे हैं। मैं तुम पढ़ने बोलो जा रहे हैं। बोलो क्या बोला फिर से बोलो तो। हाँ सुनो। मैं तुम पढ़ने स्कूल जा रहे हैं। नहीं हमने बताया ये परफेक्ट नहीं है। परफेक्ट नहीं है ये। यस नहीं है गाइस। नहीं है कैसे? फिर से टाइम को हाँ चल रहा है लोग है तुमको चल रहा है। मैं यस तुम यस मैं
गाइस ये ना बिल्कुल सही लिखा है, लेकिन भाई उतना तुमको नहीं लिखना है, ठीक है। गाइस ये ठीक उतारा है। मैं यस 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 गाइस ये शुरू यस हम थोड़ा सा देते हैं, नहीं आप नहीं दीजिए। हम नहीं बताएंगे, लेकिन गाइस ये ठीक था, लेकिन यस विशाल मैं तुम लोग, यस यस मैं तुम। यस यस गाइस आप लोग का वीडियो कैसा लग रहा है? अगर मजा आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा। भाई यहाँ पे थोड़ा सा जूम करो जा तेरा पर, क्या समझा रहा है इसे? मैं क्या? अरे नहीं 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 नहीं, अरे यार विशाल इतना इजी समझा रहा है, इतने तू गलती कर रहा है यार। मैं विशाल ऐसा चीटिंग है जी। भाई तुम बार बार मत मैं लिखो। और मैं और तुम पढ़ने ये नहीं लिखा था, स्कूल यूं ही बोल रहा है। जा रहा हूँ, जा रहा है, जा रहा हूँ, जा रहे हैं। हाँ, मैं और तुम पढ़ने स्कूल जा रहे हैं। तो गाइस इसका फाइनली इसको स्टॉप करते हैं, और इसका सेंटेंस है मिला जुला के ठीक है, और पार है। अब अगला को बुलाते हैं गाइस, इसका जो सेंटेंस है वो पूरा हो गया है। हैं? सही है। पूछ लीजिए हाँ, आपसे कि मुंह से आवाज निकला है कि नहीं। तो मतलब के बार सकता है गाइस। अब बुलाते हैं अंगला को, और अंगला को देते हैं मेरा सेंटेंस, सही था। और जो अंगला है और इसका जो विशाल का और जो रोबिन का कितना सेंटेंस गलती हुआ है, कितना इसको परसेंट हमको देना चाहिए, वो डिसाइड करेंगे हम अंत में, ठीक है। अब बुलाते हैं, अब हम किसको, हमको अब बुलाते हैं हम सोनू को, और सोनू के मारते हैं मुंह पर टेप, लिख लो ना। मार दिया टेप गाइस। अब इसको देते हैं सेंटेंस। सोनू का है कि इसको समझाना है कि आज है रविवार, ठीक है, आज रविवार है, इसको समझाना है रचित के। वैसे भाई सोनू चलो भाई इसको देते हैं। अब है सोनू, सोनू तुमको पता है ना तुम क्या बोलना है गाइस, फोकस करो, और भाई तुम इसको समझाओ। मैं तुम वन भाई तुमको बोलना नहीं है, ठीक है, तुम हाँ से और गाइस इसका आज गाइस इसको हम इसलिए मौका दे रहे हैं कि अब बस करो इसको। गाइस इसको हम एक मतलब कि मौका दिए थे क्योंकि जो बच्चा है तो ये लिख सकते थे, तो इसको हम बोल दिए लिखने के लिए, लेकिन अब नहीं भाई, अब नहीं होगा। ठीक है ठीक है, अब तुम करो रेडी। हाँ से समझाओ, हाँ से इशारा से बोलो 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 हल्का हल्का बोलो। बोलो ऐसे से हाथ से। आज हाँ अभी कभी सभी आज अब लगता है कि समझ जाएगा। सात गाइस हमारा जो है भाई, गाइस फाइनली सब चल रहा है। मुंह से करो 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 करो। 1 2 तू समझ गया? तो गाइस हम लोग ये सब समझ गया है भाई, लेकिन ये नहीं समझ पा रहे कुछ बोल रहा है। मार मार तू मारना, तू मार तू मार पड़े इसको। हाँ तू समझाने की कोशिश करो, तुम्हारे पास सिर्फ 2 मिनट है। ना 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 गाइस ये लिखने के बोल रहा है। इसको गरम दीजिए भैया। समझ में आया रे देखो ना। यस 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 यस। अरे ये सुनो और तुम मार तो ठीक दूसरा पा मार दिया। गाइस ये ठीक समझा रहा है यार, लेकिन ये नहीं समझ पा रहा है। आज यस यस यस। अब खीर बनेगा तुम्हारे घर। न्याय ये अजीत बुरा ना कि आज खीर पूरी बन रहा है। हरबा में लिख दे रहा है।
अच्छा से लिखो ना। गाइस इसका जो समय है आज ये जो खाली आज पर ढका हुआ है और मार सोनू। खीर पूरी से खीरा पर आ गया आज गाइस। आज आपकी ड्रेस समझ तुम्हारी है अपना समझ रहा था मार जाकर मुंह कस के सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, गाइस यहाँ पे क्या हो रहा है यार संडे, संडे, आज संडे, हाँ, उसको हिंदी, आज गाइस रविवार, गाइस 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 आज स्टॉप रविवार, हाँ आज रविवार है, आज रविवार है, गाइस इसका फाइनली होता है लेकिन इसका जो है वो चीटिंग होगा गाइस और मिला जुला के इसको हम सेंटेंस जो है वो मतलब कि थोड़ा सा लिख बताया है बोल बताया है तो इसको देंगे हम परसेंटेज लास्ट में इसका कितना परसेंट देना चाहिए ओके अब बुलाते हैं किसको हम अब पारी हाँ अब पारी है अभिषेक का गाइस अभिषेक का अभिषेक गाइस इसको मारते हैं फिर मुंह पर टेप अभिषेक की जगह पर ही आया है श्रीकांत है और इसका जो सेंटेंस है तुम डांस बहुत अच्छा करता है ठीक है क्या समझाना इसको साइड गाइस है तुम डांस बहुत अच्छा करता है ठीक है गाइस इसको है इसको समझाना है हाँ इसको समझाना है कि तुम डांस बहुत अच्छा करता है ठीक है लास्ट है ना भाई यस लास्ट मेंबर हैं और इसको समझाना है श्रीकांत हमको समझना इसको अच्छा समझा ठीक है इसको टाइम देते हैं 5 मिनट का क्या चलो भाई, बोलना start चाहते करो। हैं हम तुम लिट्टी चोखा खाने जा रहे हैं अरे अरे क्या बहुत ज्यादा बहुत अच्छा करते हो गाइस ए फिर से बोल फिर से तुम डांस बहुत अच्छा करते हो गाइस इसका जो सेंटेंस है बिल्कुल सही बोला है गाइस तो फाइनली हमारा जो चीटिंग है रे चैलेंज है वो खत्म हो गया है और अब है डिसाइड कि किसको कितना परसेंट है तो भाई ये जो भाई सेकंड हुआ जी वो जीत दिया आओ ए अरे रुको भाई तो गाइस हमारा जो चैलेंज वो खत्म हो गया है और इसका जो परसेंट है इसको देते हैं मात्र सिर्फ 20% गाइस इसका जो है इसको देते हैं 20% और इसका देखे थोड़ा सा चेहरा कैसा है बेइज्जती कुछ हम किए हैं बेइज्जती सोने किया खुद से बेइज्जती हम कर रहे हैं आप बुलाते हैं इन लोग का ग्रुप है सोनू का ग्रुप है और अजीत का ग्रुप है इसको देते हैं हम हाँ? 3 में थे इसको जो है परसेंटेज इसको देते हैं हम 40% ठीक है इसको जो परसेंट है वो 40 अब बुलाते हैं तीसरा को तीसरा में है अभिषेक नहीं ये है इसको मिलता है हेलो हम लोग का जो हम लोग दूसरा नंबर पर लग रहा है कि आएंगे अब देखिए गाइस हम लोग तो अगला वीडियो में वो था बहुत ही खराब करता है गाइस और इस वीडियो में इसको चुने थे कि जिता देगा देखिए गाइस फाइनली हार है गाइस इसका जो परसेंटेज है इसको देते हैं हम 80% गाइस इसका जो है मिला जुला के बहुत अच्छा किया था लेकिन गाइस उसको मिला जुला के बहुत बढ़िया किया था गाइस लेकिन हार गया तो इसमें हम क्या करें अब बुलाते हैं हम विनर को कौन बुलाएगा तुम कर दिए अब है 40 विनर इसको जो परसेंटेज है उसको देते हैं 99% क्योंकि गाइस ये बोल रहा है करते हैं लेकिन हम लिखे हैं करता है बस इतने फर्क है इसलिए इसको मिलता है 99% यानी कि 99% मिलता है 1% इसने गलती कर दिया है तो तुम लोग कैसा लगा खेल के मजा आ गया तो गाइस आप लोग का वीडियो कैसा लगा है अगर आपको अच्छा लगा होगा तो
लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा और आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट में लिख दीजिएगा। मिलते हैं करके वीडियो में, तब तक के जय हिंद।